आज है हमारे नए बैच का 18वां दिन। मानसून का सीजन शुरू हो चुका है और इस मौसम में बर्ड्स को बीमारियों से बचाना हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी है। बरसात के पानी में बैक्टीरिया बहुत तेजी से फैलते हैं, इसलिए आज सुबह और शाम के पानी में वाटर सैनिटाइजर यानी पानी साफ करने की दवा का इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ ही बाहर की नमी फार्म के अंदर ना आए, इसलिए पर्दों को हवा के हिसाब से एडजस्ट किया है ताकि लिटर सूखा रहे और बर्ड्स का पेट बिल्कुल ठीक रहे। क्या आपके फार्म में भी बरसात में लिटर गीला हो रहा है? कमेंट में बताएं और अभी सब्सक्राइब करें।